जी सर, बताइए क्या परेशानी लेकर आए थे आप हमारे पास? मेरे कमर में दर्द थी, गले में दर्द थी हाँ, और ये थाई में झंझनाहट थी। हाँ, मैं कई जगह दिखाया हूँ, हाँ। कोई रिलीफ नहीं मिला था। जब मैं यहाँ आया हूँ तो आराम है। कितने टाइम से दिक्कत थी आपको? 1.5 साल से। 1.5 साल से? उस टाइम भी यही दिक्कत थी? हाँ, क्या हुआ था शुरुआत में, कुछ याद है? एक कमर दर्द थी हाँ, और एक कूल्हे में दर्द थी। कमर से कूल्हे में था, हाँ, उसके बाद अब पैर में शुरू हो गया था, हाँ, हाँ, है ना? हाँ, ठीक। जो भी दवाइयाँ खाई आराम नहीं मिला? आराम नहीं मिला। हमारे यहाँ से ट्रीटमेंट के बाद कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। परफेक्ट? हाँ, क्या मैसेज देना चाहोगे ऐसे लोगों को? मैं ऐसे देना चाहता हूँ कि यहाँ आएँ, इलाज करें, बिना सर्जरी के ठीक होके जाएँ। L4-5 डिस्क स्लिप होने से कमर के साथ पैरों में दर्द आता है। माह रमज़ान के इस मुबारक मौके पर हम आपको देते हैं फ्री कंसल्टेंसी और ट्रीटमेंट पर 20% ऑफ। यानी अगर को आपको कमर की दिक्कत है, कमर में दर्द है, सर्वाइकल है और डॉक्टरों ने आपको सर्जरी के लिए बोला गया है, हम आपको बिना सर्जरी के बिल्कुल ठीक करेंगे मिनिमम टाइम में। अगर आपको इस तरह की कोई दिक्कत है तो दिए हुए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये ऑफ़र पहले रमज़ान से लेकर 30वें रमज़ान तक रहेगा। 30 दिन तक ये वैलिड होगा।